रुक गया मैं। ये डाइवर्टेड ट्रेन, डाइवर्टेड वाला है। लखनऊ जाएगी। हाँ हाँ अमेठी होके जाएगी, लेकिन रुकेगी नहीं रुकेगी गारंटी नहीं है अमेठी का। अमेठी का गारंटी नहीं है, लखनऊ तो रुकेगी। किधर जाना है तो लखनऊ चले जाए। अभी नहीं, अभी है आने वाली। पता गारंटी गार्ड हाँ उनसे पूछना बता देंगे, गार्ड हाँ बता देंगे। अरे पूछ लेना ये गार्ड वाले डिफरेंट होते हैं यार। आरपीएफ वाले खड़ा है, वो खड़ा ना, उनसे पूछ लीजिए।